रात के बज गए थे 11 और न्यू ईयर सेलिब्रेट करने के लिए ना मैंने कुछ ऑर्डर किया था ना मैंने घर पे कुछ बनाया था। और मुझे लगा कुछ तो बनाना चाहिए क्योंकि न्यू ईयर है, कुछ स्वीट नोट में स्टार्ट होना चाहिए। इसलिए मैंने क्या किया, मैंने बिस्किट लिया, उसको अच्छे से क्रश किया। क्रश करने के बाद उसमें ऐड किया थोड़ा सा बटर, और बटर ऐड करने के बाद मुझे बहुत छोटा सा बनाया था। मैंने जो कुकी कटर होता है ना उसको एज अ मोल्ड यूज़ किया और मैंने उसको अच्छे से उसमें फिल कर दिया। फिर मैंने लिया क्रीम चीज़ और उसमें ऐड किया मैंने थोड़ा सा शुगर और थोड़ा सा वनीला एसेंस और उसको अच्छे से विस्क किया। तो ये बिल्कुल व्हिपिंग क्रीम जैसी कंसिस्टेंसी हो जाएगी, इसकी सॉफ्ट हो जाएगा। उसको मैंने लेयर किया बिस्किट के ऊपर। उसके बाद इसके ऊपर मैंने लेयर किया लो फैट स्ट्रॉबेरी जैम। और ये है क्विकेस्ट वे आप एक चीज़ केक बना सकते हैं और ये लिटरली कोई टेस्ट में डिफरेंस नहीं था। और ट्रस्ट मी, इससे ज़्यादा जल्दी चीज़ केक नहीं बन सकता और ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगा था ना, वी जस्ट लव इट। आई होप यू लाइक इट।